तो हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D के कुछ ऐसे सीक्रेट चीट कोड जो आप में से 99% बंदों को तो पता ही नहीं होंगे। और अगर आप हमारी वीडियो इंडिया से देख रहे हो तो हमारी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो नंबर 1 पे जो चीट कोड आता है उससे तो हमारी गेम में सुपरा स्पॉन हो जाती है, और नंबर 2 पे जो चीट कोड आता है उससे तो हमारी गेम में पॉर्च स्पॉन हो जाती है। और नंबर 3 वाले चीट कोड को तो आप में से 99% बंदे जानते ही नहीं होंगे। उसे जानने के लिए वीडियो के कमेंट में ये वाली इमोजी सेंड कर देना, तो मैं आपको रिप्लाई में वो वाला चीट कोड बता दूंगा। और ऐसे चीट कोड जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर देना।